दर्द आपको होता है ना, वो बिल्कुल इस पार्ट से निकल के और यहाँ से ऐसे पूरे पैर में जाता है, ऐसे है ना, ऐसे जाता है। ऐसे छोड़ेंगे, ठीक, छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, बॉडी को एकदम लूज छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, गहरी सांस, छोड़ेंगे, गहरी सांस, छोड़ेंगे, ठीक। मेरी तरफ करवट लेंगे आप, ऐसे पकड़ लीजिए, सर अपना रख लीजिए आराम से, यहाँ रख लो हाथ अपना आराम से। जो दर्द आपको होता है ना, वो बिल्कुल इस पार्ट से निकल के और यहाँ से ऐसे पूरे पैर में जाता है, ऐसे है ना, ऐसे जाता है ऐसे। लेकिन होता सबसे पहले पेंडली में, फिर ऊपर आता है जंग की तरफ, डाउन से अप होता है। ठीक है, ठीक है, ओके। छोड़ेंगे, ठीक, उधर करवट लेंगे, बस इसको ऐसे छोड़ दीजिए, लूज एकदम। गहरी सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सीधे हो जाएंगे, हाथ नीचे कर देंगे दोनों, ढीला छोड़िए इसको बिल्कुल, गहरी सांस, छोड़ेंगे, फिर से गहरी सांस, छोड़ेंगे, एक गहरी सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बॉडी को एकदम लूज छोड़ेंगे, करवट लेके बैठ जाएंगे। दोनों हाथ अपने इस करेंगे, बॉडी को एकदम लूज छोड़ देंगे, लूज, टाइट नहीं करना, ठीक है। पैर इधर कर लेंगे और इसे इधर बैठना है, ऐसे करते हैं, ऐसे, हाँ, थोड़ी देर हो जाएगी हल्की सी सीधी, बस थोड़े हो जाएगी हल्की, बस। अब फिर से हाथ वैसे लगाइए जैसे पहले लगा रखे थे आपने, बस। पैर मोड़िए अपने, पैर मोड़ो अपने, बहुत बढ़िया, ऐसे थोड़े आगे करो पैर हल्के से, बस। लेट जाइए, लेट जाइए पीछे की तरफ, बस। लूज छोड़िए, बॉडी को लूज छोड़ दीजिए, ठीक, लेट जाएंगे, हाँ, बॉडी को एकदम लूज छोड़ना है, छोड़ दीजिए, लूज छोड़िए आप, दीवार की तरफ ऊपर देखिए, लूज, इसको लेपा जाइए, लूज छोड़िए, टाइट छोड़िए दीवार, ठीक है। और बाहर तक घूम के आइए, बताओ कैसा फील हो रहा है आपको, ठीक।